हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम जानेंगे कि एयर कंडीशनिंग को हिंदी में क्या कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है और कुछ एग्जांपल्स। एयर कंडीशनिंग यानी वातानुकूलन, एयर कंडीशनिंग या ताप नियंत्रित। इन इंग्लिश इट्स मीनिंग इज अ सिस्टम और प्रोसेस फॉर कंट्रोलिंग द टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, क्लैनलीनेस एंड मूवमेंट ऑफ एयर इन अ रूम और बिल्डिंग। फॉर एग्जाम्पल, द ऑफिस इज केप्ट कूल एंड कंफर्टेबल विद एयर कंडीशनिंग, यानी कार्यालय को ताप नियंत्रित के साथ ठंडा और आरामदायक रखा जाता है। तो गाइस, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताएं कि विलेज को हिंदी में क्या कहते हैं। वी विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। थैंक यू।